हाय गाइस, सुबह से लगातार बारिश हो रही थी कि अभी बारिश थोड़ी सी बंद हो गई है और चारों तरफ धूप का माहौल है। तो मौसम में थोड़ा थोड़ा क्लाउड्स हैं, तो बाकी धूप आ गई है मस्त वाली। तो हमारी लग गई है घर पे ककड़ी, तो ककड़ी भी दिखाते हैं आपको। तो चारों तरफ का नज़ारा दिखाता हूँ मैं आपको। तो चारों तरफ धूप ही धूप खिल गई है और थोड़ा सा आसमान में क्लाउड्स हैं और थोड़ा मौसम ख़राब होने जैसा लग रहा है, पर धूप देख सकते हैं आप, चारों तरफ धूप है तो काफ़ी अच्छा लग रहा है हमको। ऐजा तू दौड़ी दौड़ी बनू माँ बनू माँ बनू माँ। ऐजा तू दौड़ी दौड़ी बनू माँ बनू